इस लड़की को उसकी दादी ने एक अजीब सा पंछी दिया, लेकिन ये छोटू थोड़ा गुस्सैल था और हमेशा उससे नाराज रहता। जब वो मेकअप कर रही होती तब वो उसे परेशान करता, कभी उसकी चाबियां छिपा देता और वो जहाँ भी जाती उसके पैरों पर काटने की कोशिश करता। लेकिन लड़की कभी गुस्सा नहीं हुई और हमेशा उसके साथ प्यार से रही। फिर उसने देखा कि पंछी को चुपके से नहाना पसंद है, तो वो हर रात सोने से पहले उसे नहलाने लगी। पंछी को भी उसकी अच्छाई का एहसास हुआ और वो उसके साथ अच्छे से बर्ताव करने लगा। हर समय वो उसके साथ रहता और जब वो काम करती तब वो पास में इंतजार करता। जो पंछी पहले गुस्सैल था अब वही उसका सब